हेलो फ्रेंड, चलिए बनाते हैं लौकी का कोफ्ता। एक बर्तन में लिए तेल, खड़ा मसाला, काजू, लहसुन, मिर्चा, अदरक और प्याज डाल के चला लिए। टमाटर डाल के भी चला के अच्छी तरह ढक के हम इसको गला लिए। जब टमाटर अच्छी तरह गल गया तो उसको ठंडा करके हम मिक्सी में डाल दें, इसको पेस्ट बना लिए। पेस्ट हो गया रेडी। इधर लौकी की एक कद्दूकस और इसमें नमक डाल के अच्छी तरह हम निचोड़ दिए। पानी के लौकी के पानी को करते हैं साइड। इसमें डाले बेसन, अदरक, लहसुन, मिर्ची, धनिया की पत्ती, जीरा, हल्दी, धनिया, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर डाल के अच्छे से मिला के लड्डू बना लिए। लड्डू सारा बन गया। इसे ऊपर से ड्राई बेसन का कोट लगाते हैं और इसको करते हैं तेल में फ्राई। सारे बेसन कोफ्ते को अच्छी तरह हम फ्राई करके निकाल लिए। अब एक तेल कढ़ाई में तेल, हींग डाल के पिसा हुआ मसाला डाल के इसमें डाले धनिया, हल्दी, मिर्चा और फ्रेश मलाई डाल के अच्छी तरह चला लिए। और फिर डाले थोड़ा गर्म पानी और गर्म मसाला, ऊपर से नमक। जब ये अच्छी तरह पक गया तो इसमें हमने डाला कोफ्ता अच्छे से चला के। इसमें हमने ऊपर से देखिए पक गया। अब हम डालते हैं ऊपर से धनिया की पत्ती। देखिए रेडी हो गया कोफ्ता।